इम्पॉसिबल, एंड आई एम श्योर हम सब ने अपनी माइंड की डिक्शनरी से इम्पॉसिबल वर्ड को शिफ्ट डिलीट कर दिया होगा। आज हम हमारे मोहित सर को सुनेंगे, और मैं स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहूंगी सर के बारे में। सर वॉज बॉर्न इन 1974 इन दिल्ली, और उन्होंने इंटरवेंशन कार्डियोलॉजिस्ट एक प्रोफेशन है, एंड ही इज करेंटली वर्किंग इन जीबी पंत हॉस्पिटल दिल्ली। He is also the cardiologist in Parliament Health Annexure from Honorable Members of the Parliament. Sir completed his graduation and post-graduation in medicine from University College of Medical Science in Delhi and Maulana Azad Medical College, Delhi, respectively. During his medical career, he has a unique distinction of getting more than 18 medals and 5 silver medals. Sir has been nominated as a fellow of the American College of Cardiologists, the European Society of Cardiology, the Cardiological Society of India, and the fellow of Royal College of Physicians. Sir is the principal investigator of many landmark research trials being conducted globally in the field of cardiology, investigating the role of genes in causing hypertension, heart attacks in young population, impact of COVID on health disease. Sir is using artificial intelligence in conducting his research and has been instrumental in initiating research on investigating the adjunctive role of meditation in coronary heart disease. And yes, he has more than 150 publications to his credit. He is distinguished research in the field of cardiology and has received a number of awards, including the prestigious National Best Innovation Award in Cardiology for the year 2021, an Eminent Teacher Award by Delhi Medical Association in 2022, Excellence in Cardiology Award in 2018, Bishan Swaroop Young Scientist of the Year in 2019, KL Wing Award of the Association of Physicians in 2019, and many more. He has been recently invited by TEDx to speak on creating a conscious future. He is a renowned motivational speaker with numerous symposium and sessions to his credit in institutions and universities of repute like Oxford, Cambridge, IIT, IIM, Parliament of India. He blends the ancient wisdom with contemporary thinking and spirituality in his sessions. He has been associated with Brahma Kumari's World Spiritual University from his childhood and practices Raj Yoga meditation daily. Sir practices Raj Yoga and has authored many articles and opinion in newspapers and has appeared in various TV shows. हम बहुत ही अपने आप को सौभाग्य मानेंगे सर कि आज आप हमारे बीच हैं और हमें आपको सुनने का मौका मिल रहा है, वो भी ऑनलाइन सेशन घर पर, जबकि हम एक साल को अंत कर रहे हैं और नए साल की शुरुआत करेंगे आपके इन विचारों के साथ. So kindly enlighten us with the power of subconscious mind. वेलकम भैया. ओम शांति दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग. साल के अंत में हम आ पहुंचे हैं, आखिरी हफ्ता चल रहा है, नए साल का हम उम्मीदों से स्वागत करते हैं. और आप सब यंग दोस्त जो हमारे साथ जुड़े हैं, दोस्तों यंग उम्र से नहीं, यंग हमारे मन से होता है, तो मैं समझता हूँ आप सब बिल्कुल यंग हैं, चाहे किसी भी उम्र के हैं. तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि इस समय अगर हम सब लोग अपने वीडियो कैमराज ऑन करके बैठे, ये पक्का गारंटी है कि आप सो नहीं पाएंगे. सोने की कोशिश करेंगे तो सोने में आपको दूंगा नहीं, तो आपका बहुत आनंदमय एक घंटा बीतने वाला है दोस्तों. एंड दिस वन आवर इज गोइंग टू चेंज योर लाइफ फॉर एवर. ये आपको जीवन का एक नया दिशा निर्देश, नया एक परिप्रेक्ष्य दोस्तों देगा. किसी ने बहुत सुंदर कहा है दोस्तों कि हर साल की एक कहानी है, कैलेंडर नया है पर कील पुरानी है. तो दोस्तों हर साल हम कैलेंडर बदलते रहते हैं लेकिन कील वही रहती है. जिंदगी का भी कैलेंडर दोस्तों इसी प्रकार का है. हर साल 31 तारीख आते ही, आखिरी मन आते ही हम सोचते हैं कि हम ये करेंगे, वो करेंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, लेकिन दोस्तों सब कुछ परिवर्तित हो जाता है लेकिन हम स्वयं को परिवर्तन नहीं कर पाते, हमारे अंदर चेंज नहीं आ पाता. तो आज की सुंदर यात्रा में, वंडरफुल यात्रा में, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपके जीवन में आप अद्भुत शक्तियों का प्रयोग करके, अपने मन की शक्तियों के द्वारा आप जो चाहे, जैसे चाहे, जितना चाहे, जब चाहे और जिस प्रकार से चाहे दोस्तों वो प्राप्त कर सकते हैं. ये अभूतपूर्व शक्ति आपके पास है. इम्पॉसिबल में आई एम पॉसिबल तो दोस्तों छपा हुआ है,
लेकिन इस शब्द को याद करने से हमारा परिवर्तन नहीं होगा। जब आप उस शब्द के अंदर अपना बिलीफ सिस्टम डालेंगे, अपना विश्वास डालेंगे, तब दोस्तों परिवर्तन होना आरंभ हो जाएगा। और इसका केवल एक ही तरीका है, एक ही तरीका दोस्तों। एक बार की बात है कि एक राजा था, उसका काम ठीक नहीं चलता था। सोचिए आप ही राजा थे, उसका ना काम ठीक चलता, ना ऑफिस ठीक चलता, ना राज दरबार ठीक चलता, ना प्रजा ठीक से काम करती थी। तो एक दिन एक महात्मा के पास पहुंचा। उसने कहा, महात्मा जी कोई सॉल्यूशन दीजिए। तो महात्मा ने कहा, ऐसा करिए, कुछ इस तरह करिए कि आपको सब कुछ हरा ही हरा दिखाई दे। तो उसने कहा ठीक है। घर आया, अपने घर आकर उसने सारे अपने कपड़ों को हरा कर दिया, सिंहासन को हरा कर दिया, अपने महल को भी हरा कर दिया। और दोस्तों हैरानी की बात कि एक ही हफ्ते के अंदर उसका कार्य जो है बिल्कुल बहुत बढ़िया चलने लगा, सारे लोग उसकी बात मानने लगे। तो उसने भी कहा, ये तो बहुत अद्भुत बात है, कमाल है। एक दिन जब वो बाहर राज्य में घूमने के लिए निकला, तो उसने देखा वहां सब कुछ ही अलग अलग प्रकार के लोग कपड़े पहनकर खड़े हैं, मकानों के रंग अलग अलग हैं। तो उसने कहा, ये तो ठीक नहीं है। उसने कहा, इन सबको भी हरा कर डालो। उनको भी हरा कर दिया, उसका कार्य और अच्छा चल रहा था। तो लोग परेशान हो गए। उन्होंने कहा, भाई अजीब, महात्मा जी ने शिक्षा दी, इसका तो हरा रंग हो गया लेकिन हमारा तो जीना दुबर हो गया। हर कोई हरा हरा पहन रहा है, घर भी हरा, कपड़े भी हरे, ऐसा कैसे चलेगा। तो वो महात्मा के पास पहुंचे। महात्मा के पास जाकर उन्होंने बोला, महात्मा जी ये आपने क्या कहा। और महात्मा जी उसके पास गए और जाकर उन्होंने कहा, तुम चिंता नहीं करो, मैं इसको डील करता हूँ। राजा के पास गए, उन्होंने बोला कि राजन मैंने आपको क्या बोला था। राजा ने कहा कि आपने कहा था कुछ ऐसा करो, आपको सब कुछ हरा दिखाई दे। तो महात्मा ने कहा, आपने क्या किया। तो राजा ने कहा, मैंने सब कुछ हरा करा दिया। तो महात्मा मुस्कुराते हुए बोले कि राजन, अगर आप हरा चश्मा पहन लेते तो आपका भी काम चल जाता और दूसरों का भी काम चल जाता है, साथ में कार्य भी होता रहता। राजा ने कहा, ये तो बहुत अद्भुत बात आपने बताई। तो दोस्तों हमारे जीवन की भी यही परेशानी है, जब हम अपने दृष्टिकोण को, अपने परिपेक्ष को दोस्तों बदलते हैं, अपने माइंडसेट को बदलते हैं, हमारी संपूर्ण जिंदगी चेंज हो जाती है। इसके लिए आपको 10 लोगों को, 10 परिस्थितियों को, 10 प्रकार के रेजोल्यूशन लेने की जरूरत नहीं, लेकिन अपने माइंड, अपने संकल्पों पर दोस्तों कार्य करना है। और यही बात आज मैं आपको समझाने के लिए, आपके साथ आत्मसात शेयर करने के लिए दोस्तों उपस्थित आपके सामने हुआ हूं कि किस प्रकार से आप अपने संकल्पों के द्वारा अपना कॉन्शियस फ्यूचर दोस्तों क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों आज का ये दिन आपके आने वाले जीवन का पहला दिन होगा, ये ध्यान रखिएगा। और इस पहले दिन को आप कितना खूबसूरत, कितना श्रेष्ठ बनाना चाहते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर है दोस्तों। पास्ट जो था वो समाप्त हो गया, तो आज से हम अपने इस समय पर दोस्तों कार्य करें। मैं आपको अपनी ही कहानी दोस्तों इस पूरे सेशन में सुनाऊंगा, कुछ कुछ मजेदार कहानियां, कुछ अपने किस्से, जिसके द्वारा आपको लगेगा कि हाँ भाई, अगर हम चाहें तो अपने जीवन में हम क्या क्या प्राप्त कर सकते हैं। एक ऐसा दिन जिसने मेरी जिंदगी को दोस्तों सदा सदा के लिए बदल दिया। 20 मार्च 2003 का दोस्तों वो दिन था। रात को मैं आया था, शाम को 5:30-6 बजे ऑपरेट करके ऑलमोस्ट 48 घंटे बाद 30-40 केस करके थका हुआ महसूस कर रहा था, थकान थी। मम्मी ने खाना दिया, खाने का मन नहीं करा, हाथ में आइसक्रीम दी। तो दोस्तों आइसक्रीम हाथ में लेते ही विद इन 2 मिनट जो है मैं जमीन पर कोलैप्स कर गया, मेरे हाथ से आइसक्रीम गिर गई। मेरे को लगा था सीजर्स, मिर्गी के दौरे पड़ रहे थे। मुझे उठाया गया, तेजी से मम्मी डैडी मेरी सिस्टर हॉस्पिटल लेकर मुझे गए। जब वहां पहुंचा तो मेरी तबीयत बहुत खराब थी दोस्तों, मुझे इंजेक्शन देकर मेरे सीजर्स को कंट्रोल किया गया। नेक्स्ट डे जब मेरे ब्रेन के स्कैन हुए तो ब्रेन के अंदर एक बहुत बड़ा दोस्तों आप देख रहे हैं, मेरा ही अपना MRI, एक इन्फेक्टिव लेजन, एक मांस, एक वो पाया गया दोस्तों। अब जब इस मांस को पाया गया, इसका डायग्नोसिस हुआ मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टूबरक्लोसिस, यानी टूबरक्लोसिस की बीमारी। 19 ड्रग दोस्तों उस समय अवेलेबल थे, उनमें से 18 के लिए मैं रेजिस्टेंट था, मेरे ऊपर काम नहीं करते थे। एक इंजेक्शन ही केवल रोज मुझे लगवाना पड़ता था और 16 टैबलेट साथ में रोज लेता था, 8 सवेरे दोस्तों 8 शाम। अल्टीमेटली मुझे 20 जून 2005 को सर्जरी करानी पड़ी। दोस्तों यहां से मेरी जीवन की कहानी आरंभ हुई। उस समय मेरे मन में अनेक अनेक प्रकार के प्रश्न उठते थे, लेकिन वो प्रश्न मेरे मन में यही बोल रहे थे कि एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा डॉक्टर जिसने अपने जीवन में सब कुछ प्राप्त किया, जो चाहा, जैसे चाहा, जिस चीज पर हाथ रखा वो उसे मिली, अमेरिका में पढ़ाई करी, ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज गया, वापस आया, लेकिन ऐसा क्या हुआ जो जिंदगी आकर ऐसे ठहरा वैसे मोड़ पर दोस्तों। दोस्तों आत्मचिंतन किया, मन में अनेकों ने एक संकल्प आया और सबसे पहला निष्कर्ष निकला कि मैंने अपने जीवन में कहीं ना कहीं बैलेंस खो दिया था। जो बैलेंस हमारे जीवन में होना चाहिए दोस्तों, उसको मैं कहीं ना कहीं खो चुका था दोस्तों। और चिंतन किया,
मैंने देखा कि अपनी ही जो सिंपल सी लाइफ थी, जो इजी सी लाइफ थी, जो कंफर्टेबल लाइफ थी, जो परमात्मा ने दी हुई इजी जिंदगी थी, उसको ही मैंने कहीं ना कहीं अपने संकल्पों के द्वारा, अपने माइंडसेट के द्वारा बहुत कॉम्प्लेक्स कर लिया था, बहुत बहुत नेगेटिव दोस्तों कर दिया था। और यही नहीं दोस्तों, मैंने ये भी देखा कि अपनी लाइफ को मैं इमरजेंसी मोड में जी रहा था। दोस्तों जो भी चीज इमरजेंसी में की जाए, आजकल अपनी लाइफ को देखिए, करना है पाना है सब कुछ लेते हुए दोस्तों हम अपनी लाइफ को दौड़ाते रहते हैं सवेरे से लेकर शाम तक। लाइफ इमरजेंसी मोड में आ जाती है और जो भी चीज इमरजेंसी में चलती है वो गिरते पड़ते पहुंच तो जाती है लेकिन दोस्तों बैटरी और शक्ति समाप्त हो जाती है। और यही आज हम सबके साथ हो रहा है। भौतिकता की इस रेस में, प्राप्तियों की इस रेस में, जीवन में चाहने की इस रेस में दोस्तों जो हमारी खुशी हमारा आनंद है दोस्तों वो कहीं ना कहीं हमने गिरवी रख दिया है। हम चाहते हैं हम सब कुछ अचीव कर लें, अभी मेरे को याद है 2 महीने पहले मैं IIM में लखनऊ में लेक्चर दे रहा था तो उन्होंने कहा हमारे इंस्टीट्यूट में सबसे ज्यादा सफल छात्र हुए। मैंने कहा ये बहुत खुशी की बात है लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर आपके इंस्टीट्यूट में सबसे ज्यादा खुश रहने वाले छात्र निकलते, क्योंकि अगर आप अपने छात्रों को अपने स्टूडेंट्स को खुश रहना सिखा सकते हैं तो जीवन में किसी भी प्रकार की कठिनाई को वो दूर कर सकते हैं और सफलता उनके पीछे परछाई की तरह दोस्तों आती है। तो ऐसी ही मैंने अपनी लाइफ बना ली थी इस मेटेरियलिज्म की दौड़ में। और 2 शब्द जो सदा सदा कहीं ना कहीं हमारी लाइफ से जुड़ गए थे और मेरी भी लाइफ से उस समय जुड़ गए थे दोस्तों, जो वायरस से भी ज्यादा वायरल थे, वो है I am busy and I don't have time। जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो, टाइम नहीं है टाइम नहीं है टाइम नहीं है। दोस्तों ऐसा कहते कहते सवेरे से लेकर शाम तक मैं दौड़ रहा था। आज जीवन में मैं आपको पहला मंत्र जो देना चाहूंगा दोस्तों, जो आप सबको कहना चाहूंगा कि अपनी लाइफ से बिजी वर्ड को डिलीट कर दीजिए। मैंने अपनी लाइफ से बिजी वर्ड को सदा के लिए हटा दिया दोस्तों। बिजी वर्ड को एक और सुंदर शब्द से हमें रिप्लेस करना है और वो शब्द है बी इजी इन माई लाइफ। बिजी शब्द में ही एक और शब्द छुपा है बी इजी, अर्थात जब मेरे मन मेरे संकल्पों में कंफर्ट आता है, इजीनेस आती है दोस्तों, तो बाहर की कठिनाई बाहर के चैलेंजेस मेरी लाइफ में मैटर नहीं करते हैं। तो आप सबको अपने मन में संकल्प लेना पड़ेगा कि मैं बिजी नहीं हूं, मैं बिजी हूं, बी इजी हूं। हमें ये देखना है कि सब कुछ होते हुए भी क्या आज मैं अपने जीवन में खुश हूं, आनंदित हूं। करते हुए भी दोस्तों ये खुशी हमारे लिए एक डेस्टिनेशन नहीं है। ऐसा नहीं सोचिएगा कि जब मैं ये बन जाऊंगा तो मैं खुश होऊंगा, जब मैं ये अचीव कर लूंगा तो मैं खुश हूँ। मैं भी ऐसे ही सोचता था, मैं डॉक्टर बन जाऊंगा तो मैं खुश हो जाऊंगा। जब MBBS पूरी हुई तो अनेक टेंशन चालू हुए कि अब MD करनी है, फिर खुशी को पोस्टपोन कर दिया। MD के बाद हमने सोचा वाह भाई अब तो MD मेडिसिन बन गए, अब मैं खुश हूँ। उसके बाद अलग सुपर स्पेशलिटी कार्डियोलॉजी का टारगेट आ गया दोस्तों। तो खुशी मैंने जीवन में अनुभव किया कि हर पल अपने संकल्पों के द्वारा हमें क्रिएट करना है। तनाव रहेगा, परिस्थितियां रहेंगी, लोग हमारे अनुसार नहीं रहेंगे, प्रेशर्स हमारे ऊपर होंगे दोस्तों, और ये सब चीजें मेरे जीवन में तनाव को, इमोशनल स्ट्रेस को पैदा करेगी। लेकिन इन सब को समाप्त करने का, कम करने का सबसे इजी साधन है अपनी शक्तियों को, अपने कोपिंग स्किल्स को दोस्तों बढ़ाना, इनको शक्तिशाली बनाना। जब मैं अपने कोपिंग स्किल्स को पावरफुल बनाता हूँ, अपने कोपिंग स्किल्स को वंडरफुल बना लेता हूँ, तो बाहर की परिस्थितियां मेरे जीवन मैटर नहीं करती है। और आज इसी के बारे में आज हम चिंतन दोस्तों करेंगे कि कैसे हम अपनी शक्तियों को, अपने अंदर की शक्तियों को पावरफुल बनाएं। दोस्तों जिस परिवर्तन को हम बाहर देखना चाहते हैं उस परिवर्तन को हमें स्वयं के अंदर अपने माइंडसेट में लाना पड़ेगा, अपने संकल्पों में लाना पड़ेगा दोस्तों। अगर पुराने ही प्रकार के संकल्प रहेंगे तो पुराने ही प्रकार की जिंदगी चलेगी और पुराने ही प्रकार के रिजल्ट्स आते जाएंगे। लेकिन जब मेरे संकल्प श्रेष्ठ होंगे, शक्तिशाली होंगे दोस्तों, तो मैं अपनी नई जिंदगी को डिजाइन कर सकता हूं, उसको रिक्रिएट कर सकता हूं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, लेक्चर सुनने से कुछ नहीं होने वाला, अच्छे अच्छे स्पीकर्स को सुनने से कुछ नहीं होने वाला, आप YouTube वीडियोस देखते रहेंगे उससे होने वाला नहीं है। लेकिन जब आप स्वयं में परिवर्तन करेंगे, आप एक एक बच्चा एक एक व्यक्ति जब स्वयं में परिवर्तन करेगा कि मुझे ये करना है, तो सब कुछ परिवर्तित हो जाएगा आपकी जिंदगी में। जागृत करिए अपने अंदर की आत्मशक्ति को, जागृत करिए अपने अंदर के लीडर को, जागृत करिए अपने अंदर के महात्मा को, जागृत करिए अपने अंदर की अद्भुत शक्तियों को कि जब मैं परिवर्तन होऊंगा तो मेरा जीवन परिवर्तित हो जाएगा। और दोस्तों यही आज समय की पुकार है कि मुझे परिवर्तन दोस्तों करना है।
आज आरंभ करते हैं मोस्ट रिवीलिंग जर्नी कि अपने सब कॉन्शियस अर्ध चेतन मन के द्वारा कैसे हम अपनी जिंदगी को दोस्तों श्रेष्ठ बना सकते हैं। हमारा माइंड जो है दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है दोस्तों, चेतन और अर्ध चेतन, कॉन्शियस एंड सबकॉन्शियस, 10% कॉन्शियस एंड 90% सबकॉन्शियस। सबकॉन्शियस माइंड कोई डिसीजन सजेशन नहीं देता, लेकिन वो प्रोग्रामिंग इतनी पावरफुल करता है कि 90% हमारी लाइफ सबकॉन्शियस माइंड से गवर्न रहती है, और 10% सबकॉन्शियस माइंड हमारी सोच, हमारे एक्टिव माइंड होता है जिसके द्वारा हम निर्णय लेते हैं। एक मानव मन दोस्तों एक दिन के अंदर 50 से 70 हजार संकल्प उत्पन्न करता है, और इन 50 से 70 हजार संकल्पों में 90-95% थॉट्स जो हैं वो रिपीटेटिव होते हैं, नेगेटिव होते हैं, वेस्ट होते हैं, और पर्पसलेस थॉट्स होते हैं। आप सोचिए दोस्तों, अगर आपके मन की फैक्ट्री 90-95% थॉट्स जो है वो रिपीटेटिव, वेस्ट और नेगेटिव थॉट्स निकाल रही है दोस्तों, तो किस प्रकार से हमारी जिंदगी चलेगी, किस प्रकार से हमारी लाइफ चलेगी। आज यही हमें देखना है दोस्तों कि अगर 5% ही हमारे विचार पॉजिटिव और पावरफुल हैं, तो हमारे विचार जो हैं हमारे जीवन में बिहेवियर देते हैं। माइंडसेट, जैसे कोई पूछ रहा है मुझसे कि माइंडसेट जो है मेरा अगर पॉजिटिव है तो माइंडसेट पॉजिटिव मेरे को पॉजिटिव विचार बिहेवियर यानी व्यवहार देगा। जब मेरा व्यवहार पॉजिटिव है तो मेरी फीलिंग्स, मेरी भावनाएं, मेरा एक्सप्रेशन भी दोस्तों पॉजिटिव और पावरफुल, और जब मेरा माइंडसेट नेगेटिव है तो मेरा व्यवहार भी नेगेटिव है, मेरी फीलिंग्स और मेरे फिजिकल रिएक्शन भी दोस्तों नेगेटिव हो गए। तो परिवर्तन मुझे अपने विचारों में करना है, मेरे थॉट्स मेरे जीवन की सबसे पावरफुल इकाई है, उसके ही परिवर्तन से मैं अपने जीवन में संपूर्ण परिवर्तन ला सकता हूं। पर प्रश्न आप लोगों का यही उठेगा कि ठीक है डॉक्टर साहब, हम माने, लेकिन मेरे विचार जीवन में कहां कहां एक्ट करते हैं, कहां कहां पे परिवर्तन लाते हैं। दोस्तों आपके विचार आपके जीवन में आपके शरीर और आपके जीन्स पर पावरफुल एक्ट करते हैं, आपके जीवन के क्रोमोसोम्स, शरीर के क्रोमोसोम्स के ऊपर पावरफुल एक्ट करते हैं। आपके विचार आपके संबंधों पर भी दोस्तों गहरा असर डालते हैं, किस प्रकार के आपके संबंध है वो भी आपके विचारों पर निर्भर करता है। और यही नहीं, आपके विचार, आपकी प्रकृति, आपके भोजन, पानी और आपके एटमॉस्फेयर पर भी दोस्तों गहरा प्रभाव डालते हैं। आज इनमें से कुछ बातों का हम लोग दोस्तों चिंतन करेंगे और उसको अपने जीवन से रिलेट करेंगे। देखिए कि कैसे आप संकल्पों के द्वारा अपने बॉडी को प्रोग्राम कर सकते हैं, केवल अपने संकल्पों के द्वारा, कुछ की किसी चीज की जरूरत नहीं, अपने संकल्पों के द्वारा अपनी जीन्स को प्रोग्राम कर सकते हैं। सोचिए अगर कोई पूछे और आपसे कहे कि अगर मेरे परिवार में किसी को हार्ट डिजीज और कैंसर है तो क्या जरूरी है कि वो बीमारी मुझे भी होगी, या मेरे पास कोई ऐसी शक्ति है लाइट स्विच की तरह कि मैं बेडरूम के उस स्विच को ऑफ कर सकता हूं और वो बीमारी मुझे ना हो। दोस्तों ऐसी शक्ति हमारे पास है। मैं आपको कहानी सुनाता हूं अपने ही एक जीवन की। 2018 रात को 9 बजे मैं ऑपरेशन थिएटर में बैठा हुआ था दोस्तों, 9:30 का टाइम था और सडनली एक यंग बॉडी को 21 साल की यंग लड़के को हमारे कैथ लैब के अंदर लाके दोस्तों लिटा दिया। दोस्तों लिटरली डेड था, हार्ट रेट नहीं आ रहा था, पल्स नहीं थी, उसका ब्लड प्रेशर रिकॉर्डेबल नहीं था। उसके ऊपर हमने ऑपरेट करना आरंभ किया, उसको रेस्पिरेटर वेंटिलेटर सपोर्ट सिस्टम पर डाला, रीसेटिंग सिस्टम पर डाला, और उसका ऑपरेशन हम जैसे तैसे कर पाए। हमारे सामने उसकी हार्ट बीट भी आई, उसका ब्लड प्रेशर भी दोस्तों पिकअप होने लगा, वो लिटरली डेथ बेड पे था। हमने उसको रात को आईसीयू में शिफ्ट कर दिया। पता करा 21 साल का वो लड़का, उसकी एक छोटी सी बेटी थी 4 महीने की और उसकी यंग वाइफ थी, परिवार था उसका। नेक्स्ट दिन जब मैं गया तो वो बहुत ठीक हो चुका था, उसको वेंटिलेटर से हमने बाहर किया, लेकिन मेरे मन में यही प्रश्न आ रहा था कि इसको ऐसा हो क्यों रहा है, ऐसा क्यों इसे हुआ, किस प्रकार से, क्या कारण से इसको हुआ। 18 से 20 साल की उम्र के अंदर, 21 साल की उम्र के अंदर हार्ट अटैक दोस्तों। मैंने उसके परिवार वालों से कहा मैं बात करना चाहता हूँ। परिवार वालों में माता पिता है, उन्होंने कहा आप हमसे बात करिए। मैंने कहा नहीं, इनकी वाइफ कहा है, मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। तो उनके फादर ने कहा नहीं भाई, इनका डाइवोर्स होने वाला है 1 महीने बाद, आप मुझसे ही बात करिए। दोस्तों मैं स्तब्ध रह गया, हैरान रह गया। मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया हाथ जोड़कर कि आप कृपया उनकी वाइफ को बुलाइए, मैं उसी से बात करना चाहता हूँ। उसके पिताजी ने जैसे तैसे उनसे रिक्वेस्ट की, और वो लड़की जो थी वो आईटी प्रोफेशनल थी, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट था, वो अपनी बेटी को लेकर आ गई। और दोस्तों मैंने जब उनसे बात की, आपको जानकर हैरानी हो कि केवल छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी मिसअंडरस्टैंडिंग आपस में ही उनके सेपरेशन का कारण बन रहा था। मैंने उससे कुछ नहीं कहा, मैंने उससे कहा कि कोई बात नहीं, यदि आप अगर आपस में सेपरेट होना चाहते हैं या आपकी अपनी इच्छा है, मैं इसमें आपको वो नहीं करूंगा। लेकिन मैंने उस लड़की से और लड़के से एक रिक्वेस्ट की दोनों से, मैंने कहा आप केवल 1 महीने के लिए आपस में एक दूसरे की बातों को एक्सेप्ट करना आरंभ करिए,
एक दूसरे को समय देना आरंभ करिए। अगर कोई बात आपको नहीं भी पसंद आती है तो प्यार से एडजस्ट करिए और हरेक के तरीके को एक्सेप्ट करिए। और दूसरी बात मैंने कही कि आप एक महीने के लिए, 3 महीने के लिए, मैंने कहा उसकी वाइफ को, आप अपने हस्बैंड को, क्योंकि वो ऑलरेडी डेथ बेड से उठा है, उसका हाथ पकड़ के मेरी ओपीडी में उसे लेकर आया। उसकी वाइफ एग्री कर गई, समझदार थी। दोस्तों अगले महीने से ही, अगले हफ्ते से ही, जब उसकी छुट्टी हुई, उसकी वाइफ उसे लेकर ओपीडी में आती थी 2018 में। दोस्तों धीरे धीरे दोस्तों ये सिलसिला चलता रहा और आज 4 साल से ऊपर हो चुके हैं। दोस्तों उनकी बच्ची बड़ी हो चुकी है 4 महीने की, उनके डाइवोर्स पेपर वापस हो चुके हैं, वो खुशहाली भरा जीवन दोस्तों जी रहे हैं। दोस्तों ये है आध्यात्मिक शक्ति, ये है मन के परिवर्तन की शक्ति। जब हमारे मन परिवर्तित दोस्तों हो जाते हैं तो हमारा जीवन परिवर्तित हो जाता है, हमारी लाइफ में सब कुछ दोस्तों चेंज हो जाता है। यहीं से आरंभ हुआ हमारी स्टडीज का, जो हमने लोगों के, आप जैसे यंग लोगों को हमने अपनी स्टडीज में दोस्तों रिक्रूट किया। 100 केसेस जब मैं हार्ट अटैक के ऑपरेट करता हूं दोस्तों, तो 1 महीने के अंदर, 1 हफ्ते के अंदर, उनमें से 25-30% हार्ट अटैक के मरीजों की उम्र 18-30 साल। दोस्तों सोचिए 20 साल, 30, 31 साल में, 21 साल में हार्ट अटैक हो रहा है। उन सब यंग बच्चों को हमने अपनी स्टडीज में रिक्रूट किया, ना वो स्मोकिंग करते थे, ना डायबिटीज थी, ना उनको कोई और फैमिली हिस्ट्री थी, ना उनको लिपिड पैरामीटर डेरेंज थे, लेकिन हमने उनके तनाव को भी दोस्तों मेजर किया, घर में, परिवार में, और जनरल स्ट्रेस उनको कितना रहता है। और हमने इसके साथ उनकी क्रोमोसोमल लेंथ, टेलोमियर लेंथ को मेजर करना दोस्तों आरंभ किया। रिजल्ट्स क्या थे? शारीरिक रूप से दोस्तों उन सब बच्चों की उम्र 18-30 साल थी, लेकिन जब हमने उनकी जेनेटिक लेंथ को मेजर किया, उनकी जीन्स को लेंथ को मेजर किया, तो आपको जानकर हैरानी होगी, उनकी जेनेटिक लेंथ ऑलमोस्ट 70-95 वर्ष के बुजुर्ग के बराबर थी। उनकी जेनेटिक लेंथ कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो चुकी थी और इसी कारण क्रोमोसोम का प्रोटेक्शन था वो समाप्त हो रहा था और डिजीज रैपिडली प्रोग्रेस कर रही। हमने फर्दर एग्जामिन किया कि ऐसा उन बच्चों में हो क्यों रहा है, व्हाई दिस इज हैपनिंग, यंग बच्चों में ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी, इन बच्चों में हाईएस्ट लेवल ऑफ साइकोसोशल स्ट्रेस, तनाव, नेगेटिविटी, एंगर, लैक ऑफ पर्पस इन लाइफ, आपस में अच्छे रिलेशंस ना होना, ये मैक्सिमम लेवल पर पाया गया। फिर मैंने सोचा अगर है भी एंगर तो उससे क्रोमोसोम्स पर क्या असर पड़ता है, और देखिए दोस्तों जिन लोगों के जीवन में वायलेंस है, लैक ऑफ लव एंड पर्पस इन लाइफ है, जिन लोगों का न्यूट्रिशन पुअर है, जो सदा टेंशन में रहते हैं दोस्तों, उनका टेलोमेरेज एंजाइम कम हो जाता है और उनकी जेनेटिक लेंथ, टेलोमियर लेंथ कम होती चली जाती है, यानी बीमारी उनके अंदर तेजी से एक्सप्रेस करती है। ऑन द कॉन्ट्रेरी जो लोग दोस्तों खुश रहते हैं, जिनके जीवन में शुक्राना की भावना है, पॉजिटिव आउटलुक है, लव है एक दूसरे के प्रति, जो लगातार एक्सरसाइज करते हैं दोस्तों, उनके जीवन में टेलोमियर लेंथ, टेलोमेरेज एंजाइम बढ़ता है और टेलोमियर लेंथ बरकरार रहती है, यानी उनकी जीन्स हेल्दी रहती है। तभी पुराने जीवन के अंदर, समय के अंदर जो योगी लोग थे, जिनके जीवन में खुशी और आनंद की भावना होती थी, उनकी टेलोमियर लेंथ बहुत हाई होती थी, उनकी लाइफ बहुत लंबी होती थी। लेकिन आज के समय में हमने इस भौतिकता की रेस में तनाव को तो खूब पाल लिया है दोस्तों, अपने जीवन में सम्मान को हमने खूब बटोर लिया है, लेकिन मैं आप सब लोगों से पूछता हूं, सुकून कहां चला गया हमारा, हमारे जीवन में खुशी और आनंद थी वो कहां चला गया, इसको सोचना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि आपके ही ये विचार है, आपके ही ये थॉट्स हैं दोस्तों, नेगेटिव थॉट्स हैं, वेस्ट थॉट्स हैं, लैक ऑफ लव है, लैक ऑफ पर्पस है, कहां ये विचार है, और ये विचार आपके शरीर के जीन्स पर कितना गहरा प्रभाव डाल रहे हैं और बीमारी को बढ़ाते चले जा रहे हैं। तो दोस्तों आपके विचार आपके शरीर पर, जीन्स पर गहरा प्रभाव डालते हैं। योर लाइफ इज ओनली अबाउट योर पर्सपेक्टिव्स, किस प्रकार का आपका दृष्टिकोण जीवन के अंदर है। क्या हमारा ध्येय केवल सक्सेस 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 है, क्या हमारा ध्येय केवल अचीवमेंट अचीवमेंट ओरिएंटेड है, या मेरे जीवन के अंदर बैलेंस है सक्सेस और खुशी दोनों को लाना। दोस्तों जब हमारा दृष्टिकोण चेंज होता है तो हमारे सामने लोग, व्यक्ति और परिस्थितियां, सब कुछ चेंज हो जाता है, सब कुछ चेंज हो जाता है। केवल दृष्टिकोण और विचार चेंज करने से हम अपने जीवन में अपनी जीन्स के ऊपर भी पावरफुल असर दोस्तों डाल सकते। आज यही तो हमारी विडंबना है, आज अपने एक ही घर के अंदर हमने अनेकों घर बना दिए हैं। दोस्तों देखो, आप ही अपने आप को देखो, परिवार को देखो, अपने आप को लेकर आओ दोस्तों, एक परिवार में, एक ही घर के अंदर दीवारें हमने बड़ी बड़ी खड़ी कर दी है, कनेक्टेड है, लेकिन कनेक्टेड किसके द्वारा है,
व्हाट्सएप और फेसबुक और सोशल मीडिया के द्वारा। एक कमरे में रहकर बच्चे मैसेज करेंगे, आप कैसे हो, मम्मी करेंगी मैं बहुत अच्छी हूँ, पेरेंट्स कहेंगे आप कैसे हो, और दोस्तों कनेक्टेड है लेकिन माता पिता से व्हाट्सएप और फेसबुक के द्वारा ही, दोस्त ट्विटर के द्वारा ही, सोशल मीडिया के द्वारा। हम एक दूसरे से बात करेंगे तो भी व्हाट्सएप पे, खाने की बात करेंगे तो भी व्हाट्सएप पे। और मैं भी कभी कहता हूँ भाई घर वालों की भी शक्ल देख लिया करो, वो भी बहुत अच्छे इंसान है, बहुत अच्छे लोग हैं। दोस्तों आज हाई टेक की इस रेस में कहीं ना कहीं हमारा कंपैशन, कहीं ना कहीं हमारे जीवन की करुणा, हाई टच जो है वो समाप्त हो गया। हमारा जीवन कैसे परिवर्तित होगा आप स्वयं बताओ। मोबाइल बड़े बड़े आईफोन की तरह हमने दोस्तों खरीद लिए हैं, या बड़े बड़े हमने डिजिटल गैजेट्स खरीद लिए हैं, लेकिन उसके अंदर शक्ति जो है वो समाप्त हो जाती है, एक एक आधे आधे दिन में डिस्चार्ज हो जाते हैं। ऐसे ही हमारा मन जो है, हमारा जीवन जो है वो शक्तिशाली हो गया, डिवाइस से ओरिएंटेड हो गया है, लेकिन मन की शक्ति जो है वो प्रैक्टिकली समाप्त होती जा रही है दोस्तों। इसलिए आज मैं आपको पहला संदेश देना चाहूंगा कि आपके संकल्प आपके शरीर की जीन्स को भी रेगुलेट करते हैं। आपके नकारात्मक संकल्प आपकी नेगेटिव जीन्स को एक्टिवेट करेंगे, प्रोग्राम कर देंगे, और आपके जीवन में सब कुछ खराब होने लग जाएगा। तो दोस्तों ओल्ड फिक्स्ड डीएनए मेकअप इज अ ओल्ड थॉट। आज आपके विचार आपकी जिंदगी की जीन्स और उसको कंप्लीटली प्रोग्राम दोस्तों कर सकते हैं। यही नहीं दोस्तों, क्या आपके विचार आपके शरीर पर भी असर डालते हैं? लोग कहते हैं मैं तो बीमार रहता हूं, मेरी तो तबीयत ही नहीं ठीक रहती, मेरे तो बच्चे खाना ही नहीं खाएंगे, मुझे नहीं लगता मेरे को सफलता मिल पाएगी, मुझे नहीं लगता ऐसा हो पाएगा, बार बार अपने आप को कहते रहते हैं दोस्तों। और अंदर बैठा हुआ जो ब्रेन है आपका वो केवल एक काम करता है, ध्यान रखिएगा, ब्रेन का काम निर्णय लेना नहीं है, ब्रेन केवल ये करेगा तथास्तु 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 तथास्तु। जो विचार आप अपने आप को देंगे वो कहेगा तथास्तु मैं स्वीकार करता हूँ, मालिक विचार दे रहे हैं मैं उसे स्वीकार करता हूँ। यदि आप कहेंगे मेरे को तो सक्सेस मिलती नहीं है, मेरे तो नंबर अच्छे कभी आते ही नहीं है चाहे जितना पढ़ लूं, ब्रेन भी कहेगा तथास्तु अब जितना पढ़ेंगे नंबर खराब ही आएंगे। दोस्तों आइए आज मैं दिखाता हूं इसके पीछे रहस्य क्या है, कि क्या आप अपने ब्रेन को भी रीप्रोग्राम कर सकते हैं जो जैसा जितना चाहे वो आपको दोस्तों मिल जाए। डॉक्टर एल्वारो पास्कल लियोन हार्वर्ड के बहुत बड़े न्यूरो साइंटिस्ट दोस्तों रहे हैं। इन्होंने दो ग्रुप्स में लोगों को पियानो प्ले करना सिखाना आरंभ किया। दोस्तों एक ग्रुप को इन्होंने एक्चुअली पियानो के सामने बिठाया और पियानो प्ले करवाया, और दूसरे ग्रुप को केवल पियानो की फोटो दिखाई और उनको इमेजिन करवाया एज ए वो पियानो प्ले कर रहे हैं। दोस्तों चेंजेस क्या थे आपको जानकर हैरानी होगी कि दोस्तों विदिन कुछ ही दो हफ्ते बाद ही जब ब्रेन को इमेज किया गया तो दोनों लोगों के ब्रेन के अंदर जो एक्चुअली प्ले कर रहे थे और जो इमेजिन कर रहे थे दोनों के ब्रेन के अंदर सिमिलर चेंजेस पाए गए उस एरिया में जो पियानो प्लेइंग फिंगर्स को कंट्रोल करता है। यानी करने से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट सोचना है कि सोचने के द्वारा ही शरीर और ब्रेन की संरचना चेंज हो सकती है, नए न्यूरॉन कनेक्शंस बन सकते हैं, और इसको कहा जाता है न्यूरोप्लास्टिसिटी की प्रॉपर्टी। यानी जो आप बार बार सोच रहे हैं ब्रेन अंदर कह रहा है तथास्तु और प्रोग्राम बना रहा है। आप रोज हजारों लाखों न्यूरॉन सर्किट्स अपने ब्रेन में बनाते रहते हैं विद इन लेस देन अ मिनट। दोस्तों एक मिनट से भी कम में जैसे ही आप विचार देंगे एक नई न्यूरॉन सर्किट का वो बन जाता है, और यदि आप उसको बार बार विचार को रिपीट करेंगे वो स्ट्रेंथन होकर हार्ड वायर हो जाएगी और आपको एक नया हैबिट एक नई पर्सनैलिटी दोस्तों देती चली जाएगी। जो आप चाहेंगे जैसे आप चाहेंगे वो आपको प्राप्त होता चला जाएगा। ब्रेन इज अ तथास्तु मशीन। यही दोस्तों मेरे साथ होता था 2001 में जब मैं अमेरिका से आया दोस्तों, और मैं पढ़ रहा था तो कार्डियोलॉजी की पढ़ाई पढ़ने की कोशिश कर रहा था। दोस्तों उस समय पर कभी भी कार्डियोलॉजी का जो वो था सीट किसी को एक अटेम्प्ट में नहीं मिलती, तो दोस्तों मैं भी पांच सीटें थी इंडिया में, और मैं भी अपनी माता के पास गया कि भाई मेरे को कार्डियोलॉजी का एक ही अटेम्प्ट देना है, मिल गई तो मिल गई, नहीं तो मैं छोड़ दूंगा, मैं कुछ और पढ़ूंगा। तो दोस्तों फिर उसके बाद क्या हुआ, मेरी माता ने कहा कि बेटा तुम्हें सीटें कितनी है? मैंने कहा पांच। कहती है तुम्हें कितनी चाहिए? मैंने कहा मुझे तो एक चाहिए। तो उन्होंने कहा पहले तो चार को हटा। मैंने चार को हटा दिया। उन्होंने कहा केवल एक पर फोकस करो और ये सोचो कि ये सीट तुम्हारे लिए है। दोस्तों मैंने पढ़ते हुए अपने सामने लिख लिया कि ये एक सीट कार्डियोलॉजी की मेरे लिए है, और रोज मैं उसको देखता रहा, अपने आप को कार्डियोलॉजिस्ट की तरह ही दोस्तों विजुलाइज करता रहता। मैंने कभी सोचा ही नहीं कि मेरे को कार्डियोलॉजी की सीट नहीं मिलेगी। मैं पढ़ाई करने लगा, मात्र 6 महीने मैंने पढ़ाई की दोस्तों, 19 जुलाई से लेकर 9 फरवरी तक। मेरे टीचर्स मेरे सीनियर्स मेरे साथ एग्जाम दे रहे थे। जब मैं एग्जाम देकर दोस्तों 9 फरवरी को वापस आया
तो लोगों से जैसे आप जानते हैं सब डिस्कस करते हैं, भाई इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ। दोस्तों मेरे से किसी ने भी आंसर डिस्कस नहीं किया। उन्होंने बोला डॉक्टर मोहित जाके घर पे आराम करो, शाम को आपको उन क्वेश्चंस की आंसर शीट मिल जाएगी ताकि अगले साल आप बेटर एग्जाम दे पाओ। दोस्तों मेरा मन खराब हुआ, मैंने बाल कटवाए, आराम से जाके घर में म्यूजिक सुनने लगा। और दोस्तों जब 15 दिन बाद रिजल्ट आया तो कंट्री में मेरी फर्स्ट रैंक थी, मेरा 95% और सेकंड रैंक 78% था दोस्तों। क्यों? क्योंकि मैंने अपनी इमेजिनेशन और अपनी इंटेंशन को आपस में चिपका दिया था और बाहर लगा लिया था डू नॉट डिस्टर्ब। मैं सोचता ही नहीं था कि मेरे को नहीं मिलेगी, मैं सोचता था वो चीज मेरे लिए है, जिसको कहते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन, आस्क बिलीव एंड रिसीव। दोस्तों जो भी चीज आप प्राप्त करना चाहते हैं, जो भी चीज आप लेना चाहते हैं, वो सदा आपके लिए है, वो सफलता आपकी तरफ आ रही है, केवल आपकी अपनी नेगेटिव इमोशनल थिंकिंग, आपकी कैटास्ट्रोफिक थिंकिंग ही आपकी सफलता को आपसे दूर करती है। पता नहीं होगा या नहीं होगा, पता नहीं मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा, उनको तो मिल गया, पता नहीं शायद मिल जाए शायद ना मिले। दोस्तों यही शब्दों का बार बार प्रयोग, वो मुझसे बेटर है, वो बेटर है, दोस्तों हमारा कंपैरिजन जो व्यक्ति बार बार करता है, दैट इज द बिगेस्ट कॉज ऑफ अनहैप्पीनेस यानी सैडनेस इन अवर लाइफ, हमारी असफलता का कारण बन जाता है। इसलिए यदि आप श्रेष्ठ संकल्प करते हैं, आपका मन प्रोजेक्टर की तरह काम करता है और जो जीवन में आप चाहेंगे वो स्वतः और इजी रूप से आपको मिलता चला जाएगा, ऑटोमेटिकली मिलता चला जाएगा, क्योंकि ब्रेन प्रोजेक्ट करेगा, ब्रेन उसको मैग्निफाई करेगा, चाहे पॉजिटिव हो नेगेटिव, अगर नेगेटिव थॉट्स लाएंगे तो नेगेटिव को मैग्निफाई करेगा और वही इमोशनल स्टेट दोस्तों आपकी बनती चली जाएगी। इसलिए जो भी चीज आप में से एक एक व्यक्ति अपने जीवन में अभी देखना चाहता है दोस्तों, एक एक बच्चा जो आप में से अपने आप को देखना चाहता है, जरूरी नहीं डॉक्टर इंजीनियर या यही बने दोस्तों, कुछ भी आप अपने जीवन में प्राप्त करना चाहते हैं, आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, कहीं घूमने जाना चाहते हैं, इंजॉय करना चाहते हैं, कुछ क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों, कुछ भी म्यूजिशियन बनना चाहते हैं, स्पोर्ट्स पर्सन, अपने मन में उसकी इमेज को बना लीजिए, सबकॉन्शियस माइंड को वो दे दीजिए कि ये मेरा टारगेट है, मैं हूं इस प्रकार का, अपने आप को उस रूप से देखिए और देखिए जब वो इमेज यहाँ पे क्रिएट होगी दोस्तों, ऑटोमेटिकली आपका सबकॉन्शियस माइंड और नेचर उसको बाहर आपके लिए परोस कर रख देगा। सक्सेस विल कम टू यू इन द मोस्ट अनएक्सपेक्टेड टाइम्स, इन द मोस्ट अनएक्सपेक्टेड वेज। दोस्तों यही जीवन का सत्य है, यही जीवन का सत्य, यही नहीं दोस्तों, इसी प्रकार मेरे जीवन में आप देखेंगे, जब मैं वापस आया था अमेरिका से और जब मैं इसी की कार्डियोलॉजी की पढ़ाई पढ़ रहा था, उस समय मेरा वेट 96 kgs होता था, मुझे डायबिटीज, हाइपरटेंशन और अलग अलग प्रकार की दोस्तों बीमारियां, फैटी लिवर, थायराइड था। आप देखिए, आपको विश्वास नहीं होगा डॉक्टर मोहित ऐसे ही बोल रहा है, ये मेरी इमेज देखिए दोस्तों, डिज्नीलैंड ऑरलैंडो के सामने 2001 की इमेज है, मैं अपने फ्रेंड के साथ खड़ा हूँ, ये मेरी फोटो है दोस्तों, 96 kgs, देखिए तो हैवी होता था उस समय में दोस्तों। जब मैं वापस आया तो 16-17 जुलाई के आसपास की बात है, मेरे घर परिवार में अंकल ने, एक ने बोल दिया कि भाई तुम कार्डियोलॉजिस्ट बनना चाहते हो तो कार्डियोलॉजिस्ट जैसी पर्सनैलिटी भी तुम्हारी होनी चाहिए, ये बात भी मुझे चुभी। मैंने कभी भी दोस्तों आज दिन तक जिम नहीं ज्वाइन किया, कभी भी मैंने डाइटिशियन को कंसल्ट नहीं किया, लेकिन उसी दिन पढ़ाई करते करते भी मैंने अपने भोजन को परिवर्तित कर दिया और साथ में अपनी एक्सरसाइज करनी दोस्तों नित्य डेली आरंभ कर दी। दोस्तों 8 फरवरी तक मैंने डेली इस चीज को प्रैक्टिस किया और आप बिलीव नहीं करेंगे, मैंने 23 किलो वजन 9 फरवरी तक कम कर लिया, मेरी डायबिटीज गायब हो गई, हाइपरटेंशन गायब हो गई, सब कुछ, फैटी लिवर गायब हो गया और न्यू पर्सनैलिटी मिल गई, दृढ़ता, अपने आप को जिस प्रकार से देखना चाहते हैं उस इमेज को क्रिएट करिए, कार्य करिए, वो चीज आपके सामने आकर ही रहेगी। और दोस्तों ये ब्यूटी नहीं थी, आज 21 साल बाद भी मैं अपने इसी रूटीन को डेली मेंटेन दोस्तों करता हूं, विदाउट फेलियर मैं डेली इन चीजों का अपने जीवन में प्रयोग करता हूं, एक्सरसाइज और डाइट प्रॉपर, ये मेरे जीवन का एक अभिन्न अंग दोस्तों बन चुका है। तो इसीलिए स्टार्ट योर डे विद पॉजिटिव अफर्मेशन। दोस्तों आई एम पॉसिबल है क्या, ये संकल्पों का खेल, जब आप संकल्प कर लेंगे, आप सबके अंदर शक्ति है, ये डॉक्टर मोहित या किसी व्यक्ति के लिए दोस्तों नहीं है, ये एक एक आप जो यहाँ पर बैठे हैं, आपके अंदर अभूतपूर्व शक्ति है, केवल दृढ़ता का घृत डालिए उसके, केवल शक्ति डालिए कि मुझे ये लेना है और देखिए वो चीज आपके पास ऑटोमेटिकली आके ही रहेगी। पॉजिटिव अफर्मेशन अपने जीवन में रखिए दोस्तों, पेसिमिज्म नकारात्मकता वो वीकनेस है और ऑप्टिमिज्म पावर है, मुझे करना है, वो सफलता मेरी निश्चित है
उससे मुझसे कोई भी छीन नहीं सकता है। ग्लू योर इंटेंशन विद इमेजिनेशन एंड पुट अ डू नॉट डिस्टर्ब साइन। दोस्तों सफलता आपके पास जरूर आएगी। तीसरा संदेश दोस्तों मैं देना चाहूंगा, अभी जीवन में बीमारियां भी आती हैं, इलनेसेस भी आती है, क्या उस समय भी मेरा ब्रेन जो है मेरी मदद कर सकता है? क्या उस समय भी मेरे विचार जो है मुझे श्रेष्ठ और एक नया जीवन दे सकते हैं जिसके द्वारा मैं अपने जीवन में अपनी बीमारियों को भी जीत सकता हूँ? क्या ये पॉसिबल दोस्तों मेरे लिए है? दोस्तों डॉक्टर जेबी मॉजले ने बहुत सुंदर एक्सपेरिमेंट किया जो मैं आपको दिखाता हूँ, सुनने वाला एक्सपेरिमेंट। दोस्तों इन्होंने जोड़ों के घुटनों के दर्द के दो ग्रुप्स को लिया और इन्होंने क्या किया, ध्यान से सुनिए। इन्होंने दोनों ग्रुप्स में से पहले ग्रुप को बुलाया, उनको बेहोश किया, उनके नी को ओपन किया, उनकी सर्जरी की और उनको वापस हीलिंग रूम में डालकर, रिकवरी रूम में डालकर 4 दिन बाद डिस्चार्ज कर दिया और उनके दर्द को 6 महीने तक फॉलो किया। कितना इंप्रूवमेंट था। दूसरे ग्रुप को भी दोस्तों उन्होंने सर्जरी के लिए कन्विंस कर लिया, सर्जरी बाहर लाइव टेलीकास्ट होती थी, उनको भी बुलाया ओटी टेबल पर ऑपरेशन थिएटर में, उनको भी उस टेबल पर लिटाया, उनको बेहोश किया, उनके नी को खोला, लेकिन उनके नी को हाथ नहीं लगाया, केवल ऊपर से ड्रामा करते रहे एज इफ वो ऑपरेट कर रहे हैं, टाइम उतना ही लिया, बाहर झूठी सर्जरी टेलीकास्ट की और उन मरीजों को बता दिया कि आपकी सर्जरी हो गई आपकी सर्जरी, और उनको भी 4 दिन बाद डिस्चार्ज कर दिया और उनके दर्द को फॉलो किया 6 महीने तक। दोस्तों यानी दो ग्रुप थे, दोनों को ये लग रहा था उनकी सर्जरी हो गई है, लेकिन एक की हुई थी एक की नहीं हुई थी। रिजल्ट क्या है? आपको जानकर हैरानी होगी कि जिन लोगों की सर्जरी हुई थी उनके अंदर भी उतना ही इंप्रूवमेंट हुआ और जिन लोगों की सर्जरी नहीं हुई थी लेकिन वो मान रहे थे कि उनकी सर्जरी हो गई है उनके दर्द में भी उतना ही इंप्रूवमेंट हुआ। ये कैसे हो सकता है, कैसे ये संभव है? दोस्तों ये साइंटिफिक पेपर पब्लिश है एनीजीएम जर्नल के अंदर, जो वर्ल्ड की नंबर 1 मेडिकल जर्नल मानी जाती है। इसको प्लेसिबो इफेक्ट या शैम सर्जरीज कहते हैं दोस्तों। ये इसलिए हुआ क्योंकि उन लोगों ने जिनकी सर्जरी नहीं हुई थी उनके मन ने स्वीकार कर लिया कि मेरी सर्जरी हो गई है और मन ने इतने पावरफुल बॉडी के अंदर केमिकल सिग्नल्स दिए तो बॉडी ने हीलिंग हार्मोन्स क्रिएट किए जिसके द्वारा उनका पेन का परसेप्शन, उनकी पेन की महसूसता सिग्निफिकेंटली दोस्तों कम होती चली गई। इसको कहते हैं प्लेसिबो इफेक्ट। यानी ऑप्टिमिज्म और सजेस्टिबिलिटी, जब हम स्वीकार कर लेते हैं कि हम ठीक हैं, वी आर फाइन, तो बॉडी ऑटोमेटिकली प्रोसेस को इतना पावरफुल तरीके से एक्टिवेट करती है कि हम स्वयं ही उस बीमारी को जीत पाते हैं दोस्तों। दिस इज द पावर दैट वी हैव। बार बार जब आप कहेंगे मैं तो ठीक नहीं रहता, मुझे तो बुखार रहता है, मेरी तो तबीयत ठीक नहीं है, तो उस बीमारी को आप अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं और आप उस चीज को भोगने लगेंगे अपने जीवन में। लेकिन जब आप कहेंगे मैं बिल्कुल ठीक हूं, परफेक्ट हूं, मुझे कोई बीमारी नहीं है, अपने मन को दोबारा नहीं स्वीकार करेंगे, ऑटोमेटिकली वो बीमारी बैठती चली जाती है दोस्तों। तो ऑप्टिमिज्म कैन लीड टू प्लेसिबो इफेक्ट, में प्लेसिबो इज ऑप्टिमिज्म एंड सजेस्टिबिलिटी लीड्स टू हीलिंग, और इसका उल्टा नोसीबो, पता नहीं मुझे होगा या नहीं होगा, कहीं ये दवाई नुकसान ना पहुंचा दे, कहीं ये डॉक्टर गलत ना बोल रहा हो। जब आप नेगेटिव सोचेंगे तो ऑटोमेटिकली ना दवाई असर करेगी, ना डॉक्टर का ट्रीटमेंट असर करेगा, ना आपकी तबीयत दोस्तों कभी भी ठीक होगी। इसलिए यदि आप शरीर की भी हीलिंग चाहते हैं दोस्तों, उसके लिए भी हमारे संकल्प बहुत शक्तिशाली और पावरफुल चाहिए। हम कुछ भी चाहे उसको हील कर सकते हैं। यही नहीं दोस्तों, सीरियस डिजीजेस, जो कठिन बीमारियां, जो डिफिकल्ट बीमारियां, उस कंडीशन में दोस्तों क्या होगा? दोस्तों देखिए, डॉक्टर ये है जनाब मिस्टर स्टोमेटिस मोरेटिस। दोस्तों ये व्यक्ति जो थे ये यूएस आर्मी के वॉर वेटरन, ये यूएस आर्मी के वॉर वेटरन थे, और वॉर वेटरन दोस्तों इनको जब इनका रिटायरमेंट आया तो इनको टर्मिनल लंग कैंसर से डायग्नोस किया गया, लंग कैंसर था। दोस्तों इनको कहा कि 3 महीने मैक्सिमम आपके पास लाइफ है। अब आप सोचिए किसी को बोला जाए 3 महीने, उन्होंने कहा यार मरना तो है, 3 महीने बाद अगर अमेरिका में मरूंगा तो $300 का खर्चा आएगा, क्यों नहीं अपने टाउन ग्रीस इकारिया में जाता हूं, वहां जाके परिवार वालों से भी मिल लूंगा और वहीं पर ही अपने शरीर प्राण को त्यागूंगा, तो कम से कम दोस्तों $10 का खर्चा आएगा और लाइफ भी उन बहाने अंतिम समय भी अच्छा बीत जाएगा। चले गए दोस्तों अपने टाउन इकारिया, वहां जाकर ये एक्चुअल पिक्चर है अपने घर के बारे, इन्होंने विनियार्ड्स प्लांट करने आरंभ किए दोस्तों, नेचुरल वेजिटेरियन डाइट खाते थे, परिवार वालों के साथ रहते थे, खुश रहते थे, अच्छी मीठी बातें करते थे और खूब रिलैक्स रहते थे, डिजिटली डिस्कनेक्टेड रहते थे दोस्तों। 1 महीना दोस्तों, 2 महीना, 3 महीना, 6 महीना, 12 महीना, 18 महीना, 24 महीना, 36 महीना दोस्तों टाइम बढ़ता गया। इन्होंने कहा यार 5 साल बीत गए, मुझे तो मरना था, मेरी तबीयत इंप्रूव कैसे हो गई, मुझे तो कैंसर था, हैरान हो गई है, स्तब्ध रह गए दोस्तों। 10 साल बीत गए, इनसे रहा नहीं गया, ये अमेरिका वापस गए, अपने उन डॉक्टर से मिले
मिलने के लिए कि जिन्होंने इनको कैंसर डायग्नोज किया था। और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि वो सारे डॉक्टर जिन्होंने इनको कैंसर डायग्नोज किया था उस समय वो सारे डॉक्टर मर चुके, they all were dead by that time। ये वापस आए, बायोप्सी रिपोर्ट बिल्कुल सेम थी, पुराने रिकॉर्ड देखकर इन्होंने चेक किया। 102 साल में इन्होंने अपने प्राण त्यागे और इनका इस व्यक्ति को कहा जाता है द मैन हु ऑलमोस्ट फॉरगॉट टू डाई, स्टोमाटिस मोरेटिस। आप टाइप करेगा इसको गूगल पे, आपको पूरी कहानी मिलेगी दोस्त। और जहां ये रहते थे इकारिया टाउन, उस जगह को कहा जाता है द आइलैंड वेयर पीपल फॉरगेट टू डाई। एवरेज उम्र यहाँ पर दोस्तों एक व्यक्ति की 90+ होती है। ये व्यक्ति क्या कॉमन है इनके अंदर, एक्टिव लाइफस्टाइल, पॉजिटिव मेडिटेटिव लाइफस्टाइल, प्लांट बेस्ड वेजिटेरियन डाइट दोस्तों, गुड स्लीप और नेचुरल कनेक्ट, ये इनके कॉमन फीचर्स हैं। अर्थात अपनी सोच, अपने लाइफस्टाइल के द्वारा हम कठिन परिस्थितियों, कठिन बीमारियों को भी हम चेंज कर सकते हैं दोस्तों। हमारी सोच जब ये पॉजिटिव है, जब हम स्वीकार ही नहीं करते हमें, हम रिलैक्स रहते हैं दोस्तों। हमारी सबकॉन्शियस माइंड की जब प्रोग्रामिंग है कि मैं बीमार नहीं हूं, मैं ठीक हूं, वो बॉडी को इतना पावरफुल सिग्नल देता है कि हर प्रकार की बीमारी को आप कहीं ना कहीं अपने जीवन में दोस्तों हील कर सकते हैं। ये शक्ति आपके पास है। यही दोस्तों मेरे साथ 20 मार्च 2003 का जो मैं आपको एक्सपेरिमेंट सुना रहा था, जब मेरे को ब्रेन की इलनेस डायग्नोज हुई, ब्रेन में मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट ट्यूबरकुलोसिस डायग्नोज किया गया, और 20 जून को दोस्तों 2005 को मेरी सर्जरी हुई। मैं दोस्तों 16-16 गोलियां रोज, इंजेक्शन, मेरी हियरिंग लॉस हो गई, आज भी 60% हियरिंग पर ही मैं काम करता हूं दोस्तों। और ऑपरेशन के बाद जब मैं ठीक हुआ दोस्तों, मात्र 6 महीने बाद मेरे ब्रेन के स्कैन हुए, देखिए मेरे ब्रेन के अंदर पुरानी जगह का तो एरिया हील हो रहा था, लेकिन नई जगह पर एक और लेजन दोस्तों, एक और मास आ गया दोस्तों। ना इसका ऑपरेशन हो सकता था, ना इसको और किसी प्रकार से दवाइयां इस पर असर कर रही थी। इमेजिन करिए, अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था। अमेरिका के साइंटिस्ट, इंडिया के डॉक्टर्स बैंगलोर से, और भारत दिल्ली के डॉक्टर मिलकर रिजीम डिसाइड करते थे और मैं दवाइयां खा रहा था। उस समय मैंने सोचा क्यों नहीं मैं मेडिटेशन और बिलीफ सिस्टम की उसको शक्ति को यूज करूं, और राजयोग मेडिटेशन ब्रह्मा कुमारी वाला मैं रेगुलर करता ही था। मैंने रोज अपने आप को सवेरे उठकर ये सम्मान देना चालू किया 3 से 4 फोकस कि मेरा ब्रेन बिल्कुल ठीक है, मैं फास्ट रिकवरी की तरफ जा रहा हूँ। हर दवाई मेरे ऊपर बहुत सुंदर और पावरफुल रूप से असर कर रही है, मुझे कोई भी बीमारी नहीं है, मैं बहुत जल्दी ठीक होकर बिल्कुल 100% स्वस्थ हो जाऊंगा, आई एम परफेक्टली फाइन, आई एम परफेक्टली नॉर्मल। 1 साल तक मैं मेडिटेशन के द्वारा वो एनर्जी सुप्रीम से लेकर, सोर्स से लेकर अपने आप को देता रहा, और दवाइयां भी दोस्तों रेगुलरली खाता रहा, रेगुलरली दोस्तों। इमेजिन करिए साइंस और स्पिरिचुअलिटी का बैलेंस। और दोस्तों मात्र 1 साल बाद अप्रैल 2007 में जब मेरे स्कैन हुए, देखिए मेरे ब्रेन से ये मास कंप्लीटली गायब हो गया था, कंप्लीटली गायब। ये शक्ति हमारे पास है दोस्तों। जब हमारा प्रोग्रामिंग, हमारे अंडरस्टैंडिंग, हमारे बिलीफ सिस्टम इतना स्ट्रांग हो जाता है, तो जीवन में छोटी छोटी सक्सेस की बात छोड़िए दोस्तों, असाध्य को भी साध्य, असंभव को भी संभव आप कर सकते हैं। इतनी अभूतपूर्व, इतनी अद्भुत शक्ति दोस्तों आपके पास आ जाती है, एक एक के पास आ जाती है। जो भी जीवन में आप चाहें, इधर जाना है, ये करूं वो करूं, नहीं दोस्तों, संकल्पों के द्वारा ही आप अपनी सृष्टि को चलाने लगते हैं। आपकी बॉडी एक ऑर्केस्ट्रा की तरह है, एक एक सेल एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की तरह है दोस्तों। जब एक सेंट्रल कमांड जाता है तो बॉडी के सारे सेल्स अपनी इंडिविजुअल इंटेलिजेंस को छोड़ देते हैं और एक ही शक्ति को जनरेट करते हैं, हील हील एंड हील। ये शक्ति हमारे पास दोस्तों है। बिलीव इन द मैजिक दैट यू कैन डू। आप अपने ऊपर बिलीव रखिए दोस्तों, नया साल आ रहा है, संकल्पों को श्रेष्ठ और शक्तिशाली बनाइए। इतना एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी से भरिए दोस्तों कि नेगेटिविटी का कोई भी स्कोप उसके अंदर रहे ही नहीं। वो स्कोप ही ना रहे तब आप देखिए आपके जीवन में हर प्रकार से दोस्तों मैजिक क्रिएट होगा। व्हाट यू आर थिंकिंग यू विल ऑटोमेटिकली बिकम। जो आप सोचते जाएंगे वो आप स्वतः ही बनते जाएंगे दोस्तों। क्या मेरे थॉट्स, मेरे विचार मेरे संबंधों के ऊपर भी असर डालते हैं, मेरे रिलेशंस के ऊपर भी दोस्तों असर डालते हैं? आप अपने जीवन को दोस्तों देखिए, छोटी छोटी बात, आपके परिवार को देखिए, फ्रेंडशिप को देखिए, अपने सर्कल्स को देखिए, अपने मित्रों को देखिए, अपने मम्मी डैडी को देखिए, सबको देखिए दोस्तों, आपस में अनबन का कारण क्या होता है। कोई इंसिडेंट को अपने सामने ले आइए, उन्होंने मेरी बात को नहीं समझा, उन्होंने मेरी भावना को नहीं समझा, वो मेरी बात को इस तरीके से नहीं लेते हैं, वो गलत तरीके से उठाते हैं दोस्तों। इतनी इतनी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हमारी लाइफ की भावनाओं को नेगेटिव ले आती है, शरीर से पास रहते हैं दोस्तों, मन हमारे धीरे धीरे दूर होते चले जाते हैं।
एक दूसरे से कोसों दूर होते चले जाते हैं। और जब मन हमारे इतने दूर हो जाते हैं, हमारा मन नेगेटिव हो जाता है, कुंठित हो जाता है दोस्तों, तब हम एक दूसरे के पास रहते हुए भी अंडरस्टैंडिंग को खो बैठते हैं। दोस्तों शब्दों के जीवन में मायने ही नहीं। आप बोल सकते हैं डॉक्टर मोहित कितना बढ़िया, वंडरफुल वंडरफुल, लेकिन मन से सोच भी सकते हैं कि ये भी कोई बात है बताने वाली। तो दोस्तों हमारी लाइफ में हमारे संबंध हमारे शब्दों से नहीं, हमारी एनर्जी से, हमारी वाइब्रेशन से, हमारे एनर्जी सर्कल के द्वारा ही बनते हैं। इमेजिन करिए आज हमने अपने मन के साथ क्या किया है दोस्तों। आज हम सब ने अपने मन को कूड़ेदान बना दिया है। आप सब देखो ना, अगर आज एक व्यक्ति आपके लिए कुछ बुरा करे और बुरा करके आपके पास चला जाए दोस्तों, 10 साल पहले उसने आपके लिए बुरा किया, बहुत नुकसान पहुंचाया, और 10 साल बाद वो सडनली आपके पास आया, तो आपके मन में से उसके लिए कैसी भावना निकलेगी? 99% लोग बोलेंगे कहीं ना कहीं नेगेटिव भावना ही निकलती है। क्यों? क्योंकि उस पुरानी बात को मैंने अपने मन में स्थान दिया हुआ है दोस्तों। देखिए ना, इस कूड़े को हमने अपने मन में रख लिया। एक व्यक्ति की एक बात मैंने अपने मन में स्थान दिया, दो व्यक्तियों की दूसरी बात उसको अपने मन में स्थान दिया, 365 दिन 365 लोगों की बात उसको अपने मन में स्थान दिया दोस्तों। कुछ समय बाद मेरा मन मन थोड़ी ना रहता है, मेरा मन तो दोस्तों कूड़ेदान बन जाता है, कूड़ेदान बन जाता है। क्या इसी कूड़ेदान के साथ हम अपने नए वर्ष में जाना चाहेंगे दोस्तों? आज चेक करो अपने मन में क्रोध की भावना, इरिटेशन की भावना, ईर्ष्या और घृणा की भावना, कॉम्पिटिशन क्रिटिसिज्म की भावना दोस्तों, कंप्लेन करना एक दूसरे के प्रति, एक्सपेक्टेशंस रखना, इन्हीं 8 बातों में ही तो हमारी लाइफ उलझी चली जाती है। उसने मेरे ऊपर गुस्सा किया, मैंने उसके ऊपर क्रोध किया, वो बड़ा इरिटेटिंग है, मुझे वो सुहाता नहीं है, वो मुझसे आगे कैसे जा रहा है, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, वो ठीक नहीं करता है, अरे तुम्हें पता है उसने ऐसा किया, उसने मेरे साथ इतना भी नहीं दिया, मैंने उसके लिए इतना किया। यही बातें, यही प्रश्न हमको पूरे दिन तंग करते रहते हैं दोस्तों। जब ये भावनाएं हमारे मन में है तो कितने भी लेक्चर हम सुन ले, कितने भी बातें करने, परिवर्तन होगा ही नहीं। चाहे आप अपने आप को जितना भी पॉसिबिलिटी का लैंग्वेज देता चला जाओ, लेकिन जब इन कूड़ेदान को हम साफ नहीं करेंगे दोस्तों, तो मेरा मन सुंदर मन कैसे बनेगा? सोचो अपने आप से। अगर घर का कूड़ा रोज साफ नहीं करेंगे तो क्या होगा? घर कूड़ेदान बन जाएगा। कई लोग कहते नहीं भाई क्या कर रखा है अपने घर के साथ, पूरा कूड़ेदान बना के रखा हुआ है। दोस्तों इसी प्रकार जब हमारे मन का कूड़ा रोज साफ नहीं होगा तो मन भी मन थोड़ी ना रहेगा, मन भी कूड़ेदान बन जाएगा, मन भी नेगेटिव बन जाएगा। आज अपने मन को संकल्प दीजिए दोस्तों। कहते हैं ना, जिंदगी को मैंने कुछ इस तरह आसान कर दिया, किसी से माफी मांग ली और किसी को माफ कर दिया। दोस्तों इस नए साल पे जब जा रहे हो, संकल्पों को प्योरिफाई। आप ही बताओ, मन में क्रोध रखना चाहोगे या प्यार रखना चाहोगे? एक ही चीज दोस्तों अलाउड है, आप किस भावना को रखना चाहोगे? जब मन में प्यार है दोस्तों तो क्रोध का कोई स्थान नहीं, जब मन में करुणा है तो जेलसी का कोई स्थान नहीं दोस्तों, जब मन में हर एक को अप्रिशिएट करने की भावना है तो कंप्लेन कहां से जीवन में स्थान लेगी दोस्तों? और जब मन में मैं हर एक को स्वीकारूंगा, संबंधों को स्वीकारूंगा कि लोग गलत नहीं है, वो अलग है दोस्तों, तो एक्सपेक्टेशन भी उनसे समाप्त होती चली जाती है दोस्तों। जीवन के अंदर जिस चीज को हम भावनाओं को जितना पानी देंगे, चाहे वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो उतनी ही बढ़ती चली जाएगी, चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव। ये संकल्प आपको लेना है, ये डिसीजन आपको लेना है कि किस प्रकार की भावनाओं को मैं अपने जीवन में आगे बढ़ता हुआ देखना चाहता हूं दोस्तों। अगर आज जीवन को श्रेष्ठ बनाना है, संबंधों को श्रेष्ठ बनाना है, तो उसके लिए रोज अपने मन को साफ, अपने मन में इन लोगों के लिए नेगेटिव भावना रखना, मैं इसको माफ नहीं करूंगा, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं, मैं इसको ऐसे करूंगा, मैं मरते दम तक इसको नहीं, दोस्तों ये सब शब्द शोभा नहीं देते। ये छोटी सी जिंदगी इस राह को और कॉम्प्लिकेट क्यों करे दोस्तों? इसको प्यार और सुंदरता से परिपूर्ण करते जाए, इसको वंडरफुल बनाते चले जाए, ताकि हमारे जीवन में खुशी सदा भरपूर रहे, हमारे जीवन में प्यार संबंधों में सदा श्रेष्ठ और शक्तिशाली रहे। आप नहीं समझते दोस्तों, आज एक एक्सरसाइज करना कि आज इस सेशन के बाद जिस व्यक्ति से आपकी अंडरस्टैंडिंग ना हो, या आपने कभी उसके लिए बुरा किया हो, या उसने आपके लिए किया हो दोस्तों, प्यार से उसको क्षमा कर दीजिए। और अगर आपसे गलती हुई है तो विनम्रता से हाथ जोड़कर दोस्तों क्षमा मांग लीजिए, अपने मन को रोज साफ करते जाइए। केवल प्यार और ओनली प्यार और ओनली प्यार, ये भावनाएं जब हमारे मन में रहेंगी दोस्तों, तो हमारा जीवन श्रेष्ठ और शक्तिशाली बनता चला जाएगा। हमारे जीवन में अगर हम किसी को दे सकते हैं सबसे श्रेष्ठ गिफ्ट दोस्तों, वो है हमारा प्यार, हमारा समय और हमारा अटेंशन।
दोस्तों जब हम हर एक को प्यार समय और अटेंशन देते हैं, हमारे संबंध श्रेष्ठ बनते जाते हैं, हमारे संबंध शक्तिशाली बनते जाते हैं। अपने परिवार, अपने मित्र, अपने संबंधियों सबके लिए समय निकालिए। भक्ति दौड़ती जिंदगी को और कठिन ना बनाइए दोस्तों, इतना शक्तिशाली और पावरफुल बनाइए जो हर व्यक्ति आपके उस एंटेंगलमेंट, उस फोर्स के अंदर आता चला जाए। यही है, यही दोस्तों हमारे जीवन को श्रेष्ठ बनाना है। आज गिरते हुए को गिराना तो कितना आसान है दोस्तों। कोई गिर रहा है उसको और नेगेटिव बोलना, उसको और ब्लेम करना, तुम्हें पता है उसने ऐसा किया, उसने ये किया। दोस्तों ये नेगेटिव भावनाएं हमको कहीं पर भी आगे नहीं लेकर जाएंगी। लेकिन एक गिरे हुए को जब हम उठाते हैं तो उसके साथ हम दोस्तों स्वयं भी उठते हैं, हम भी उठते हैं, हमको भी परमात्मा की ब्लेसिंग मिलती है। जब हम किसी नेगेटिव व्यक्ति को क्षमा दान देते हैं दोस्तों, तो क्षमा हम दूसरे के लिए नहीं, अपने लिए हम शांति का दान, सुख का दान परमात्मा से ले लेते हैं दोस्तों। एक दिन करके देखिए, सुकून आपको महसूस होगा, सुख आपको महसूस होगा, संबंध सदा ही श्रेष्ठ बनते चले जाएंगे। अपनी लाइफ को दोस्तों सिंपल रखिए, कॉम्प्लेक्स मत करिए, इतना मत उलझाइए कि आपकी जिंदगी एक कठिन और नेगेटिव धुरी की तरह दोस्तों बनती चली जाए। दोस्तों एक छोटा सी बात मैं आपको आखिरी में जरूर सुनाना चाहूंगा कि अल्टीमेटली एक समय की बात है दोस्तों कि हम सबके पास ये शक्ति है कि हम अपने अंदर की शक्तियों को अनवाइंड और अनरावल कर सकते हैं। ये सिकंदर के समय की बात है दोस्तों, जब सिकंदर देश और दुनिया को जीत कर वापस जा रहा था तो हर जगह से एक नायाब चीज ले जाता था। तो उसने कहा भी मैं भारतवर्ष से भी कोई खास चीज लेकर जाना चाहता हूँ। तो लोगों ने कहा कि यहाँ के महात्मा बड़े श्रेष्ठ है, वंडरफुल है, यहाँ के महात्मा को ले चलो। उसने कहा पकड़ के लाओ यहाँ के एक महात्मा को। उसको उपस्थित किया गया, चाणक्य का टाइम था दोस्तों। तो उसने उस महात्मा को बोला आपको मेरे देश मेरे साथ चलना है। महात्मा ने भी मुस्कुराते हुए बोल दिया कि मैं आपके साथ नहीं जाऊंगा। सिकंदर को गुस्सा आया, उसने अपनी तलवार उसके गले पर रखी और कहा कि मैं तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा, तुम्हें मेरे साथ चलना ही होगा। तुम जानते नहीं मैं कौन हूं, मैं तो विश्व विजेता हूं जिसने पूरे विश्व को जीता है। महात्मा ने उसकी बात सुनी और मुस्कुराने लगा, हंसने लगा और कहा सिकंदर मैं आपके साथ बिल्कुल नहीं जाऊंगा। और अभी आपने दो बातें बोली हैं, दोनों बातें 100% बिल्कुल झूठ बोली। सिकंदर हैरान, उसने कहा आज तक ऐसा किसी ने मुझे बोला नहीं। उसने इमीडिएटली महात्मा से कहा क्या बात मैंने गलत बोली है। तो महात्मा ने कहा अभी आपने कहा कि आप मेरे शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देंगे, आप ठीक बोलते, आप मेरे शरीर को तो टुकड़े टुकड़े कर सकते हो लेकिन जब भी मैं दोबारा जन्म लूंगा तो इसी सोच, इसी विचारधारा से लूंगा और पूरे विश्व का कल्याण करूंगा, हर एक को सुख और शांति दूंगा। सिकंदर हैरान, उसने कहा दूसरी बात मैंने क्या बोली गलत। तो महात्मा ने कहा अभी आप कह रहे थे आप विश्व विजेता हैं पर आप तो मेरे गुलाम के भी गुलाम हैं। तो सिकंदर ने कहा ऐसी कैसी बात आप कहते हैं। तो महात्मा ने कहा सिकंदर क्रोध को मैंने अपने वश में किया है और जिस क्रोध को मैंने अपने वश में किया है 5 मिनट मात्र पहले उस क्रोध ने आपको अद्भुत तरीके से अपने वश में कर रखा था, तो आप तो मेरे गुलाम के भी गुलाम हैं। दोस्तों उस समय सिकंदर ने कहा कि जब मैं मरूं तो मेरी कब्र के बाहर मेरा हाथ खाली रखना ताकि लोगों को पता लगे कि जिस दुनिया ने, जिस व्यक्ति ने विश्व और दुनिया को जीता था जब वो गया था तो वो कैसे गया था, वो खाली हाथ गया था। दोस्तों हमारा जीवन भी इसी प्रकार का है, हमारा जीवन भी इसी प्रकार, हम जाते हैं अपने साथ अपने संस्कार, अपने मूल्य, अपने कर्म लेकर। दोस्तों ये आगे आने वाले कल का हमें पता नहीं, लेकिन हमारे कर्म जितने श्रेष्ठ होंगे तो कर्म हमारे निष्फल दोस्तों कहां होंगे। हम सबके पास शक्ति है अपने अंदर की इस गॉड जीन, इस अद्भुत शक्तियों को अनलॉक करने की। दोस्तों आध्यात्मिकता जो मैंने पिछले 40 वर्षों में ब्रह्मा कुमारीज में रहकर देखा है, आध्यात्मिकता केवल हमारे शरीर से नहीं दोस्तों, ये हमारे मन, हमारी आत्मा का, हमारे संकल्पों का ज्ञान है। जब हमारे संकल्प सुंदर और श्रेष्ठ बनते हैं हमारा जीवन दोस्तों श्रेष्ठ बन जाता है। जब हमारे संकल्प सकारात्मक है तो हमारी दृष्टि, हमारी वृत्ति, हमारी वाणी भी सकारात्मक है, हमारी कृति भी सकारात्मक है दोस्तों, पॉजिटिव है। और हमारी कृति जब श्रेष्ठ है तो हमारी सृष्टि भी श्रेष्ठ है और हमारी संस्कृति भी दोस्तों श्रेष्ठ बन जाती है। ये शक्ति हमारे पास है। रोज हमको 1440 मिनट मिलते हैं दोस्तों, हमें केवल अपने लिए 20 मिनट निकालने हैं अपने आप को सुंदर, अपने आप के ऊपर कार्य करने के लिए। और मैं नहीं समझता कि हम सबके पास अपने लिए 20 मिनट नहीं होंगे, मैं समझता हूं हम सबके पास अपने लिए 20 मिनट, हम सबके पास अपने लिए ये पावरफुल वंडरफुल 20 मिनट्स हैं जिसके द्वारा हम अपने लाइफ को एक सुंदर और वंडरफुल बना सकते हैं, अपने कॉन्शियस फ्यूचर को बना सकते हैं, अपने सबकॉन्शियस माइंड को प्रोग्राम दोस्तों कर सकते हैं। इसको प्रोग्राम करने के लिए सबसे पावरफुल शक्ति है मेडिटेशन और योग की शक्ति। दोस्तों
दिस इज द बेस्ट वे टू रीराइट द नेचर्स ब्लूप्रिंट। अगर नेचर के ब्लूप्रिंट को आप दोबारा लिखना चाहें दोस्तों, तो मेडिटेशन है अपने आप को चार्ज करना दोस्तों, ख्याल रखना, मोबाइल का ख्याल रखते हैं उसे चार्ज करते हैं, लैपटॉप का ख्याल रखते हैं उसे चार्ज करते हैं दोस्तों, इलेक्ट्रिकल एंड डिजिटल अप्लायंसेस का ख्याल रखते हैं दोस्तों, आईपैड का, अपने फोन्स का, सबका ख्याल रखते हैं दोस्तों, टैब्स का, सबका ख्याल रखते हैं, उनको चार्ज करते हैं दोस्तों। थोड़ा समय अपने मन को भी, अपनी आत्मा को भी चार्जिंग जरूर दीजिए, जरूर दीजिए अपनी आत्मा को चार्जिंग दोस्तों। अगर ये चार्जिंग नहीं करेंगे तो मन महसूस जाएगा, मन चिल्लाएगा, मन क्रोध करेगा, मन इरिटेट होगा, मन भागेगा, और यही आज सिग्नल्स हैं जो हमारे जीवन में कि हमारा मन कमजोर हो चुका है। और चार्जिंग दोस्तों किससे करेंगे? केवल श्रेष्ठ गुणों से, शांति की शक्ति से, आनंद, प्यार, खुशी की शक्ति से दोस्तों, पवित्रता की शक्ति से, ज्ञान और दोस्तों अद्भुत शक्तियां, ये जब हमारे जीवन में आती हैं तो हमारी आत्मा शक्तिशाली हो जाती है, हमारे निर्णय श्रेष्ठ हो जाते हैं, हमारी संकल्प शक्ति श्रेष्ठ हो जाती है, हमारी दृष्टि, वृत्ति और हमारी कृति सब सकारात्मक और पावरफुल होती चली जाती है। सब खेल हमारे संकल्पों का है दोस्तों। मेडिटेशन एक ऐसी शक्ति है जिसके द्वारा हम अपने संकल्पों को स्लो करते हैं, अपने संकल्पों की गति को भी हम कम करते हैं, उनका नंबर भी कम करते हैं दोस्तों। जब हमारे संकल्प कम है, उनकी गति कम है, तो उनकी क्वालिटी श्रेष्ठ, शक्तिशाली और पावरफुल होती चली जाती है, बहुत शक्तिशाली हमारे संकल्प दोस्तों हो जाते हैं। ऐसा जीवन आप नहीं बनाना चाहेंगे दोस्तों। देखिए, ये एक नॉर्मल व्यक्ति, अगर आपका ब्रेन स्कैन किया जाए तो आपका ब्रेन स्कैन इस प्रकार से मिलेगा दोस्तों। दोनों ब्रेन वेव्स, ब्रेन हेमिस्फीयर्स एक दूसरे के प्रति बिल्कुल डिसिंक्रोनाइज है, डिसिंक्रोनी है दोस्तों। ऐसा ब्रेन प्रोन टू एंजाइटी, प्रोन टू डिप्रेशन एंड प्रोन टू पुअर मेंटल हेल्थ दोस्तों होता है। लेकिन मात्र 15 मिनट की मेडिटेशन के द्वारा दोस्तों, मात्र 15 मिनट की मेडिटेशन के द्वारा आप देखेंगे आपके दोनों ब्रेन हेमिस्फीयर्स के अंदर एक सिंक्रोनाइजेशन आने लगता है, एक समन्वयता आने लगती है दोस्तों। देखिए कितना सुंदर सिंक्रोनाइजेशन है, और मात्र 25 मिनट में आपके दोनों हेमिस्फीयर्स एक दूसरे से कंप्लीटली सिंक्रोनाइज कर देते हैं। ऐसा ब्रेन पावरफुल, मोर इंटीग्रेटेड, मोर ऑप्टिमाइज्ड, ब्यूटीफुल इमोशनल एंड मेंटल हेल्थ और मेंटली स्टेबल सिस्टम दोस्तों होता है। मात्र 25 मिनट जब हम अपने ब्रेन को मेडिटेटिव शक्ति दोस्तों देते हैं। तो दोस्तों, अगर हमें अपने नए जीवन को क्रिएट करना है तो दोस्तों उसके लिए संकल्पों को परिवर्तन करना पड़ेगा। हमारे संकल्प ही पावरफुल तरीके से एनर्जी रेडिएट कर रहे हैं, सब कुछ हमारे अनुसार हमारे जीवन में जो हो रहा है वो हमारे संकल्पों की शक्ति के द्वारा हो रहा है। परिवर्तन भी संकल्पों के द्वारा होगा दोस्तों, चाहे पॉजिटिव और नेगेटिव, और जीवन में जो चाहेंगे प्राप्ति भी संकल्पों के द्वारा होगी। और नए साल में जब आप जाएंगे तो संकल्पों को ही क्लीन करते हुए अपने अद्भुत शक्तियों को, संकल्प इज अ पावर ऑफ सबकॉन्शियस एंड कॉन्शियस माइंड, जब हमारे सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग हो जाएगी, उसके अंदर एक सॉफ्टवेयर डल जाएगा कि यस, मैं पावरफुल हूँ, श्रेष्ठ हूँ, खुशनुमा हूँ, जीवन में जो मुझे चाहिए वो मुझे मिलेगा, मैं स्वस्थ हूँ। हर पॉजिटिव प्रोग्राम को आप बार बार रिपीट कर देंगे और बिलीव करेंगे उस अंदर, तो दोस्तों आपका जीवन परिवर्तित हो जाएगा, आपके जीवन के अंदर एक वंडरफुल पावरफुल एनर्जी आती चली जाएगी। दोस्तों जब हम केवल कार्य करते हैं सोच कर लेफ्ट ब्रेन के द्वारा, तो हमें 50% सक्सेस मिलती है, क्योंकि लेफ्ट ब्रेन डिसाइसिव, लॉजिकल, एनालिटिकल, एक्यूरेट, रीजनिंग, प्रैक्टिकल, स्ट्रेटेजिक, कंट्रोलिंग, साइंटिफिक है दोस्तों और रियलिस्टिक है। लेकिन दोस्तों ये केवल हमें 50% सक्सेस देता है, लेकिन जब हम अपने राइट ब्रेन को ऑर्गेनाइज करते हैं, राइट ब्रेन को दोस्तों जब हम क्रिएट करते हैं, उसको एक्टिवेट करते हैं मेडिटेशन के द्वारा, जो कि लविंग है, पोएटिक और पैशनेट है, क्रिएटिव है, यर्निंग और पीसफुल है दोस्तों, विविड है और फ्री है, इंट्यूटिव है, ये लेफ्ट ब्रेन को भी कंट्रोल करते हुए 100% सक्सेस हमको जीवन में दे देता है। ये शक्ति दोस्तों हमारे पास है, ये अद्भुत शक्तियों के हम लोग स्वामी हैं दोस्तों। तो क्या आप ऐसी मेडिटेशन को सीखना चाहेंगे दोस्तों? दोस्तों अपने आप को चार्ज करना, अपने जीवन के अंदर परिवर्तन लाना, उसका केवल एक और मात्र एक तरीका है, वो है योग और मेडिटेशन की अद्भुत शक्ति दोस्तों। योग और मेडिटेशन की अद्भुत शक्ति, मात्र इसको अपने जीवन में अपनाने से हमारी कंप्लीट लाइफ परिवर्तित हो जाती है और हम अपने संकल्पों, अपने जीवन को श्रेष्ठ बना सकते हैं। ऐसे ही एक महात्मा, बहुत श्रेष्ठ महात्मा था दोस्तों, शक्तिशाली महात्मा था, उसके पास लोग गए और उन्होंने बोला, महात्मा जी हमको टाइम नहीं मिलता है, हम भगवान को कब याद करें। उसने भी मुस्कुराते हुए बोला कि तुम ठीक बोलते हो,
अपने मरने से पहले ही एक दिन पहले भगवान को याद करना, उसी से काम हो जाएगा। तो उन्होंने सबने बोला, पर महात्मा जी हमको ये तो मालूम ही नहीं कि हम कब मरेंगे। तो उनमें से एक महान व्यक्ति ने बोला, मुड़कर महात्मा ने बोला कि फिर तुम ऐसा करो, आज याद करो, क्योंकि कल का किसी को पता नहीं है। दोस्तों, चेंज अगर करना है, परिवर्तन करना है, तो उस परिवर्तन को हमें आज करना पड़ेगा। चैलेंजेस रहेंगे, काम रहेगा, वर्क प्रेशर रहेगा, फाइल्स रहेंगी, फोन रहेगा, सब कुछ हमें करना पड़ेगा, असाइनमेंट करना पड़ेगा, लेकिन दोस्तों परिवर्तन हमें आज करना है, अपने आप को शक्तिशाली हमें आज बनाना है। तो चलिए कुछ पल हम लोग साइलेंस में बैठते हैं और अद्भुत मेडिटेशन का अनुभव करते हैं। दोस्तों देखो अपने आप को, सब वीडियोस खोल लेंगे, अपने सब वीडियोस खोलेंगे और वीडियोस खोल के सुंदर यात्रा पर चले, मन भी मुस्कुराता हुआ और चेहरा भी मुस्कुराता हुआ, अपने आप को शरीर के अंदर विद्यमान एक पावरफुल पॉइंट ऑफ लाइट के रूप में देखें। शरीर अलग और मैं आत्मा बिल्कुल अलग। अपने एक एक संकल्प को चेक करें, कभी कभी जीवन में क्रोध का आना, कभी कभी इरिटेट होना छोटी छोटी बातों पर, ये सब नेगेटिव बातें मुझे दुख अशांति का अनुभव कराती हैं। आज मैं आत्मा अपने मन की क्लीनिंग करती हूं, अपने मन को पावरफुल बनाती हूं। अनुभव करें, मेरा एक एक संकल्प बहुत श्रेष्ठ और शक्तिशाली है। अनुभव करें, मेरे संबंध बहुत सुखदायी है। अनुभव करें, मेरा जीवन खुशियों से परिपूर्ण है। परमात्मा की पॉजिटिव एनर्जी शक्तिशाली किरणें मुझे बहुत सुकून और आनंद का अनुभव करा रही है। मैं बहुत शांत हूं। मेरा आने वाला नया वर्ष बहुत सुखदायी और बहुत शक्तिशाली होगा। पावरफुल ओम शांति शांति। दोस्तों आज जब हम एक नई यात्रा को आरंभ करेंगे तो अपने शक्तिशाली संकल्पों के द्वारा, अपने विचारों के द्वारा, आने वाला कल मेरा सुंदर होगा और होकर ही रहेगा, ये डेस्टिनी मेरी है, मुझे इसको अचीव करना ही है। बहुत बहुत शुक्रिया, ओम शांति, आप सबको बधाई, उड़ते रहिए, उड़ाते रहिए। दोस्तों इसने कितना सुंदर कहा है कि हर जज्बात को जिंदगी में जुबान नहीं मिलती, हर आरजू को जिंदगी में दुआ नहीं मिलती, मुस्कुराहट बनाए रखो तो दुनिया साथ है, आंसुओं को तो आंखों में भी पना नहीं मिलती। मुस्कुराते रहिए, खुशियां बांटते रहिए, जीवन इसी का नाम है। ओम शांति, ओम शांति। थैंक यू सो मच सर, आपने इतनी सुंदर तरीके से हमें हमारा दृष्टिकोण बदलने का, जो आज हमें सबको नए साल में संकल्प दिया है, बिजी बी इजी इन लाइफ एंड मेंशनिंग द हैप्पीनेस इन आवर लाइफ, परिवर्तन थॉट्स में करना है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो सर आजकल हम सभी, जो मैं कैमरा ऑन करके सबको देख रही हूँ, 30+ 40+ हम सबके मन में जो एक डर बैठ गया है, एंड स्पेशली विंटर्स में कि एक हेरिडिटरी है हार्ट अटैक आना, और सर आपने उस डर को इतनी सुंदर तरीके से अपने मेडिकल टर्म्स के थ्रू हमें समझाया। आई एम श्योर आज एक हम सबका एक कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा बूस्ट अप हुआ होगा कि ये सब कुछ हेरिडिटरी नहीं है, ये सब हमारे विचारों का खेल है।
थैंक यू सो मच सर। वैसे तो हम आपको इतनी बार सुन चुके हैं सर, पर हर बार आपसे हमें कितना अच्छा ज्ञान प्राप्त करते हैं। एक चीज और मैं आप सबको बताना चाहूंगी, इनफैक्ट सर को, कि एक ऐसा मैग्नेट है आप में सर, आप मानेंगे नहीं, जो पार्टिसिपेंट्स का नंबर है वो कम ही नहीं हुआ सर। वो जितना था वो सब सुन रहे थे अपने दिनचर्या के काम से, अपने परिवार के साथ, सब लोग ऐसे खोए हुए थे कि बहुत ही अच्छा लगा ये सब सुनना। देखिए, ये सब भगवान का कार्य है। हम सब उसके इंस्ट्रूमेंट्स हैं और आप सबके अंदर ये शक्ति है, पता है? और इसको अपनाना है, इसको अपने जीवन में सदा लेकर चलना है। ओके चलिए। एक और सर मैं आपको बताना चाहूंगी, आज इन सबको ये इसलिए भी अच्छा लगा होगा क्योंकि एक एक रिनाउंड डॉक्टर से हमने ये सब बातें सुनी है। क्योंकि हम सब कहते हैं डॉक्टर ने ऐसा कहा है, तो क्योंकि एक इतने रिनाउंड डॉक्टर से हमने सुना है, आई एम श्योर ये सबको बहुत अच्छा लगा होगा। कीप थिंग्स सिंपल, हाउ सिंपल दिस साउंड्स। थैंक यू सो मच सर, आपने अपना टाइम निकाला और हम सबको इतना समझाया, और नए साल की थैंक आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं सर। यू। ओम शांति। शुक्रिया। थैंक यू चित्रा बहन। थैंक यू ऑल एंजल्स। कोई भी बात हो जरूर बताइएगा। और अभी हम लोगों ने कुछ कुछ और चीजें चालू की हैं यूट्यूब पर, पेरेंटिंग के साथ साथ कुछ एपिसोड वगैरह लिए हैं, आप लोग जरूर उसको देखिएगा। अवेकनिंग पर भी जा सकते हैं, बीके डॉक्टर मोहित गुप्ता के नाम से भी आप वहां पर भी देख सकते हैं, आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। और कोई बात हो आप डायरेक्टली लिखकर पूछिए, विल बी वेरी हैप्पी टू हेल्प। थैंक यू एंड ओम शांति। सभी पार्टिसिपेंट्स को मैं कहना चाहूंगी, प्लीज अपने रीनेम कर लीजिए, जिससे हमें सर्टिफिकेट्स देने में आसानी रहेगी। आप बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स को मैं देख पा रही हूँ अपने मोबाइल के नाम से ही लॉगिन हुए हुए हैं। चित्रा मैम, कुछ और अनाउंसमेंट? Thank you, ma'am. Thank you so much. I think session has gone well. Nothing to say now. पर जो आपने कहा कि सभी पार्टिसिपेंट्स अपना नाम रीनेम जरूर करें ताकि सर्टिफिकेट्स देने में कोई भी दिक्कत ना आए। और दूसरा, क्योंकि ये 5 days इवेंट है, day 2 हमने आज किया और कल के लिए हम सब तैयार रहेंगे। कल हमको मोनिका गुप्ता जी, मिस मोनिका गुप्ता, एंड एक टॉप सीक्रेट बताती हूँ, शी इज the younger sister of Dr. Mohit Gupta, and she is the director of Interactive Bees, a digital marketing company in Delhi. तो हम कल जितना भैया ने हमें सुनाया आज मोहित भैया ने, उतना ही empowering session digital detoxification पे कल मोनिका दीदी लेने वाले हैं। और सिर्फ ये दोनों ही नहीं ऐसे shining star, इनके दोनों parents, mother and father, they both are also renowned doctors in renowned hospitals of Delhi. तो ये बहुत ही अच्छी फैमिली गॉडली गिफ्ट है हम सबके लिए कि वो हमारे लिए अवेलेबल रहते हैं। तो कल जरूर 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 हम सब शायद चित्रा मैम की नेटवर्क इश्यूज की वजह से थोड़ी सी, ये चित्रा मैम आप म्यूट पर हैं। Yes, I think the battery disconnected. तो कल हम सब जरूर फिर से इस अपनी enlightening journey को continue करेंगे मोनिका दीदी के साथ। और फिर next day हमारे साथ में होंगे डॉक्टर अदिति सिंगल, she is a memory trainer, Guinness World Record holder. तो उनसे हम जानेंगे कि हम अपने attention को कैसे enhance करें ताकि हम अपने कामों को बहुत easily और अच्छे से कर सकें। तो stay tuned with us. See you all tomorrow. थैंक यू एवरीवन। थैंक यू। और हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं तो पार्टिसिपेंट्स को हम बताना चाहेंगे। लास्ट डे क्वेश्चन आंसर सेशन है, क्योंकि मोहित भाई के पास आज वक्त की थोड़ी सी पाबंदी थी इसलिए रह गए हैं। तो पार्टिसिपेंट्स, वी विल बी हैविंग अ क्वेश्चन आंसर सेशन ऑन द लास्ट डे ऑफ दिस एफटीपी। थैंक यू। Can we end the session now? Okay. Thank you all participants for joining us. Mm-hmm.